सो व्हाट इज गोइंग ऑन गाइज। तो गाइज अभी कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। गवर्नमेंट हमारी बिल्कुल नहीं सुन रही है। गुजरात गवर्नमेंट ने गुज सेट कंडक्ट कराया जबकि वहाँ पे पूरा बारिश का माहौल था। कोरोना तो फैल ही रहा है, कोरोना की बात अलग है। वहाँ पे बाढ़ें आई हुई थी, जोरदार बारिश हो रही थी। आधे लोग तो जा ही नहीं पाए एग्जाम देने। और जो गए कि हमें एग्जाम देना है, करियर का सवाल है, उनके साथ देख लीजिए गाइस क्या हुआ है। फादर सन ऑन वे टू गुडसेट एग्जाम सेंटर फियर डेड इन फ्लड, 5 अदर रेन रिलेटेड डेथ्स रिपोर्टेड गाइस। गुडसेट का पेपर देने गए थे, पूरी न्यूज़ ये पढ़िए। गांधीनगर, सर्च इज ऑन फॉर ए मिसिंग 17-year-old youth who was on way to appear in good set exam along with his 45-year-old father। सोचिए गाइज उस फैमिली की क्या हालत हो रही होगी उस टाइम। खाली एक एग्ज़ाम कराने अपने बच्चे को भेज दिया जब कोरोना चल रहा था, इतनी बड़ी महामारी है ये, और ऊपर से गुजरात में बाढ़ आ रखी है। और देखिए गाइज उनकी क्या हालत हो रही होगी, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये पूरी ये न्यूज़ आई है, ये बहुत ही बुरी खबर है। और एक और इंसिडेंट हुआ जहाँ पे एक कार फिसल गई गाइस 11:30 बजे। तो गाइस बहुत ही बुरी हालत है। आई रिक्वेस्ट द गवर्नमेंट कि प्लीज़ एग्ज़ाम्स को पोस्टपोन करा दीजिए, हमारी ज़िंदगी ज़रूरी है एग्ज़ाम से ज़्यादा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।